ऑलराइट सो गाइस राम राम जी एंड इट्स बॉय विक्की बदमाश इन द हाउस बेबी। इनके गाइस मैं फिर से आ चुका हूं न्यू वीडियो के साथ और ये वीडियो लास्ट तक बनी तो ये वीडियो बहुत ही अलग एंड डिफरेंट होने वाला है। तो ये चेक कर सकते हो 6-7 दिन बाद फिर से मैं ब्लॉग करने वाला हूं। चेक कर सकते हो मैं कहां पे लोकेशन, ये चेक करो बहुत खतरनाक डेंजर लोकेशन में आ चुका हूं। आज मैं जो चीज रिवील करने वाला हूं ना बहुत ही अलग है, बहुत मजा आने वाला है। लेट्स सी मैन, वीडियो लास्ट तक बने क्योंकि सच्ची ये वीडियो में मैं मतलब बहुत टाइम से मैं सोच रहा था कि मैं मंगा लूं और बहुत टाइम बाद मैं वो चीज़ ले लिया हूँ जो मैं आज रिवील करने वाला हूँ और आप लोग भी देखो ठीक है। या हमारे पास ये फ्लिपकार्ट का पार्सल, गेस करो क्या हो सकता है ये है हमारा माइक। ही आपको ट्रायल लेके बताता हूँ। तो ये चेक कर सकते हो हमारे पास ये माइक है ठीक है। अपन निकालते फटाफट, ये हमारे निकल गए माइक के कवर ठीक है। और इस पर सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ जस्ट। और ये इसके अंदर सारी चीज़ें, ये मैग्नेट वाला 2 माइक है और ये कनेक्टर है जो अपने मोबाइल में अपन लगाते हैं ठीक है। एंड्रॉयड के साथ ये लगा है और आईफोन में अगर लगाना है तो एक्स्ट्रा ये दिया है ठीक है। और ये माइक 2 है जो कि अपन शर्ट में लगा सकते हैं। ऑलराइट, ये 2 माइक है जो अपने शर्ट में अपन कहीं भी चिपका सकते हैं। मैग्नेट है इसके पीछे। सो आपको मैं ट्रायल करके दिखाता हूँ। ये मेरा नॉर्मल वॉइस है ठीक है। ऑलराइट, सो ये मेरा नॉर्मल वॉइस है और अपन माइक के साथ टेस्ट करते हैं कैसा आ रहा है। सो लेट्स डू इट। या सो आपको ये माइक की आवाज़ आ रही होगी। ऑलराइट, तो मैं इसमें अपना इंट्रो दे देता हूँ ठीक है। ऑलराइट राम राम जी एंड मी इट्स बॉय विक्की बदमाश इन द हाउस बेबी। हम लोग माइक से बात कर रहे हैं ठीक है। माइक की जितनी वॉइस है ना मस्त प्रॉपर आ रही होगी, कोई भी कहीं भी दिक्कत नहीं होगी, कहीं पे कम ज़्यादा नहीं हो रहा होगा। तो ये हो गया हमारा माइक का रिवील वाला वीडियो ठीक है। अब तो माइक भी तुम्हारा भाई मंगा लिया है तो वीडियो कंटिन्यू करना पड़ेगा क्योंकि मैंने इन्वेस्ट किया है यार। अगर मैं नहीं कर रहा हूँ काम तो फिर ये फायदा नहीं है ना, फिर फालतू जाएगा सारी चीज़ें ठीक है। सो ये चेक कर सकते हो मैंने घर पे इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मेरे को व्यू चाहिए था और यहाँ पे बहुत सारा सही एकदम व्यू है और माहौल भी बहुत सही है, वाइब मैच हो रही है, सारी चीजें कोई भी नहीं है। जितना चिल्ला सकते हो चिल्लाओ। ये वीडियो बहुत लेट आई ठीक है, अपने काम पे थोड़ा फंसा हुआ था। अब कंटिन्यू करते हैं, पक्का करूंगा अब, ये लास्ट बार बोल रहा हूँ पक्का करूंगा। सो अपने पास तो माइक भी आ गया, सारी चीजें आ रही होगी एकदम पास से ठीक है। और जो भी होगा प्लीज बताना कि और क्या चाहिए, कुछ गलती होगी तो वो। और चलो अपन बैठ के बात करते हैं भाई। तबीयत खराब है तुम्हारे भाई का और होते ही रहता है, ये कोई नई बात नहीं है ठीक है। तो मैंने घर से निकला था डायरेक्ट, तुम्हारे भाई ने यहाँ आ गया और यहाँ पे माइक का रिवील कर दिया। तो और कैसे हो बताओ, और क्या करना चाहिए ये भी बता दो। और मैं कहीं भी घूमूंगा ना आपको आवाज प्रॉपर आएगी, देखना चाहता हूँ। दूर आ रही है, ये आ रही है, ये हेलो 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 हाय हाय विक्की बदमाश इन द एयर बेबी। ये लेट्स सी आई एम इन द हाउस। ओके गाइस, तो ये वीडियो के पास एंड करते हैं क्योंकि मैं रिवील करने वाला था सिर्फ माइक और कर दिया जैसे कि देख रहे हो ये सारी चीजें ठीक है। तुम्हारा भाई बहुत थक गया, भाई पसीना दादा दादा राम राम। तो यहीं पास वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और अगर जो मुझे इंस्टाग्राम फॉलो नहीं करते पट जाओ और फॉलो करो विक्की 15 एंड आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो एंड मेक श्योर यू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल विक्की बदमाश। ये तो मिलते हैं ठीक है। या ये देखो दादा हमारे आ गए, हाय बोलो दादा हाय। क्या कर रहे हो? बस यहाँ ड्यूटी करता हूँ। अच्छा ड्यूटी करते हो, मैं वीडियो बना लूँ ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? ओके थैंक यू। तो चलो गाइस करते हैं, अभी अब परमिशन भी मिल गया। हाँ गूगल पे है 20 रुपए। हाँ है ना, कैश नहीं। ऑनलाइन हाँ ऑनलाइन कर सकते हो, मेरे पास कैश नहीं है, दिक्कत यही है। लाओ नंबर है कि क्यूआर कोड है? चाय पीने जा रहा हूँ सर, ऐसे ही नहीं। चाय पीना है आपको? चाय नाश्ता करके जा रहा हूँ। अच्छा अच्छा ठीक, फिर अपन न्यू वीडियो में मिलते हैं। लेट्स गो या चलो बोलो सब्सक्राइब करो यूट्यूब चैनल को। सब लोग सब्सक्राइब करो चैनल को। ओके थैंक यू। दिल लगा के बच्चा मेहनत कर रहे है। हाँ भाई उसको साथ दो, सपोर्ट करो। थैंक यू सो मच। ओके बाय।